जानते हैं ये 1200 वाट का प्रेशर वॉशर होता है और ये एल्यूमिनियम वाइंडिंग होता है, कॉपर वाइंडिंग नहीं होती इससे। और 90 बार का इसका प्रेशर होता है। जो प्रेशर पानी का जो फ्लो कैलकुलेशन होती है वो इसमें बार में कैलकुलेट होता है। तो ये 90 बार का इसका प्रेशर वॉशर होता है। ये इसके नीचे वाला जो आएगा ये 1400 वाट का होता है। ये सबसे हॉट सेलिंग आइटम है ये प्रेशर वॉशर में। डोमेस्टिक पर्पज़ हो या आप प्रोफेशनल हो चाहे डोमेस्टिक हो, दोनों चीज़ों में ये बहुत कारगर साबित है। कॉपर वाइंडिंग इसकी मोटर होती है, टोटली कॉपर वाइंडिंग की मोटर होती है और 1400 वाट की इसकी मोटर होती है। काफ़ी पानी का फ्लो पावर जो होता है इसका 130 बार में ये कैलकुलेट होता है और 5.5 लीटर पर मिनट की स्पीड से उसको आगे फ्लो कर सकता है।